अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मदनी ऑटो एंड टेक्निकल। मैं हूं आपका भाई ज़हीर। हमारे पास ये 1.5 मोटरसाइकिल आया है यूरो मॉडल में, और इसके हेड से इतनी बुरी आवाज़ आ रही है कि कस्टमर जो है बहुत परेशान हो चुका था। उसको समझ नहीं आ रही थी कि ये आवाज़ किस चीज़ की है। हालांकि ये बिल्कुल नॉर्मल सा फॉल्ट है, इतना कोई बड़ा इशू नहीं है। मैं आपको ज़रा इसका साउंड सुना देता हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले मोटरसाइकिल को स्टार्ट करते हैं और आपको इसका साउंड चेक कराते हैं। जी, तो आपने इसका साउंड सुना है, बहुत बुरी आवाज़ निकाल रहा है, लेकिन इसका सलूशन जो है वो बहुत ही ईजी सा है। कोई इतना बड़ा इशू नहीं है जो कि हम 5 मिनट के अंदर इसको ठीक कर सकते हैं। तो ये सुनने में तो ऐसा लग रहा है कि ये इसके हेड के अंदर से आवाज़ आ रही है, लेकिन ये हेड के अंदर से आवाज़ नहीं आ रही। अगर आप देखें तो यहाँ पे ये यूरो का पाइप आ रहा है प्रेशर वाला, और अगर हम इस जगह पे देखें तो ये पाइप यहाँ से सारा डैमेज हो चुका है, और इस पाइप से ये सारी आवाज़ जो है आउट हो रही है। यहाँ पे आप देखें तो ये सारा डैमेज हो चुका है। अब इसको बंद करके मैं आपको इसकी आवाज़ चेक कराता हूँ। आप आवाज़ सुन रहे हैं, जैसे ही हम इसके आगे अभी हाथ रखेंगे तो इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। आप सुन सकते हैं कि इसकी आवाज़ कैसे ख़त्म हो गई है, बिल्कुल आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। ये इशू तो छोटा सा है, लेकिन कस्टमर को पता नहीं होता है और वो बहुत ज़्यादा टेंशन ले जाते हैं कि पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। सुनने में तो यही लगता है कि जैसे कि हेड के अंदर से आवाज़ आ रही है। तो इसका बहुत आसान सा हल है कि ये पाइप जो टूट चुका है, इस पाइप को हम चेंज कर देंगे। चेंज करने के साथ इसका ये जो साउंड आ रहा है ये ख़त्म हो जाएगा। वीडियो बनाने का मकसद ये है कि छोटी छोटी बातों के लिए आपको मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। ये आप ख़ुद भी देख सकते हैं, ख़ुद भी ठीक कर सकते हैं, कोई बड़ा इशू नहीं है। तो अब मैं इसके पाइप को चेंज करके फिर आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। तो आपने साउंड को सुन लिया। इतनी बुरी जो आवाज़ आ रही थी, सिर्फ एक छोटा सा पाइप लगाने से ही इसकी आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें। शुक्रिया।